نحمد هو نصلي على رسوله الكريم اما بعد انصار بن ابي وقاص رضي الله تعالى عن يا سعد بن ابي وقاص احد العشره المشهود لهم بالجنه ये उन दस सहाबा में से एक है कि जिनको दुनिया में नबी अलैहि सल्लत वसलाम ने जन्नत की खुशखबरी सुनाई है यानी ये साद बिन नबी वकास अशरा मुबशरा सहाबा में से है ये बयान करते हैं कि जा अनी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आमा हजताई मिन इन इश्दबी के हजरतल के मौके पर हजरतलिदा के साल हजरतल के साल ये फरमाते हैं कि मैं बीमार हो गया बीमार बहुत ज़्यादा हुआ तो नबी अलसात वामूदूनी मेरी तीमारदारी के लिए आए फगूल तो या रसोल्ला मैंने कहा के सुल इन्नी कदबाला का, का भी मिनलवा मा तर अल्लाह केसल आप देख रहे हैं मुझे परेशानी और बीमारी मेरी जो है वह बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी है और शायद उन्होंने महसूस ये किया कि शायद इस बीमारी की वजह से मैं फ़ौत हो जाऊँ तो कहने लगे अल्लाह के स जू माल के केसल मैं तो माल वाला आदमी हूँ मेरे पास माल है वाला यरी सुनी ली अल्लाह के केसुल मेरे वारिस नहीं है माल मेरे पास बहुत ज़्यादा है मेरा वारिस कोई नहीं है हाँ मेरी एक बेटी है वो मेरी वारिस है और मेरी ये ख्वाहिश है आफा तसद को भी सुल सही माली कि मैं अपने माल का दो तहाई हिस्सा सदका कर दूँ यानी अपने माल के तीन हिस्से करूँ दो तहाई तो हिस्सा सदका कर दूँ और एक हिस्सा अपनी बेटी को दे दूँ नबी तो ने साद्लम फमल्ला नहीं ऐसा ये दो तहाई तो हिस्से बहुत ज़्यादा हैं कुल तो मैंने कहा अल्लाह फस् शत्र नफ़ आधा अपनी बेटी को दे देता हूँ आधा हिस्सा मैं सदका कर देता हूँ नबी तो ने साद्लम्ला नहीं ये भी ज़्यादा है कुल तो मैंने कहा फ़स सुलसस या रसोल्ला रसोल अगर मैं सुलस दूँ यानी अपने माल के तीन हिस्से कर लूँ और दो हिस्से अपनी बेटी को दे दूँ और एक हिस्सा मैं अल्लाह के रास्ते में सदका कर दूँ नबी आतलम ने फरमाया सुलस सुलस तक ठीक है लेकिन वस सुलूसु कैसर ये सुलस भी ज़्यादा है है ज़्यादा लेकिन चलो कोई बात नहीं सुलस तक तो सदका कर सकता है फिर नबी आतम ने इसकी वजह बयान की फरमाया इन का इन ताज़रा वारा सात का अगनिया खैरुम नबी आतम ने फरमाया ये तेरे लिए बेहतर होगा या किसी भी आदमी के लिए ये बेहतर है कि वह अपने वरासा को इस हाल में छोड़ कर जाए कि वरासा गनी हो उनके पास माल हो उनके पास दौलत हो ये दौलत छोड़ कर जाना अपने वाहा के लिए ये खैरुन बेहतर है मिन अज़ा रहा हम आलतन इस हाल में कि वो आप सारी दौलत जो है वो सदका कर जाएँ और पीछे से वो कंगाल हो जाएँ फ़कीर हो जाएँ जब तक अपाफून अन्ना लोगों के सामने हाथ फैलाते रहें तो लोगों के सामने हाथ फैलाने से बेहतर है तो अपनी दौलत अपना माल जो है वह अपने वरसा के लिए छोड़ कर जाए फिर नबी आल सात वाम ने फ़रमाया एसाद व इन्ना का लन तुन फी का नफा का तन तब तगीबी हा वजह अल्ला उजरता हा नबी सातम ने फ़रमाया तो जो भी सदका करेगा जो भी सदका करेगा जो भी तो अल्लाह की रजा के लिए अगर अल्लाह को खुश रखने के लिए अल्लाह की रज़ा के लिए जो भी सदका करेगा तुझे उसका अजर मिलेगा हत्ता हता, हता माँ तज आलफी फिज इमर आती का नबी ने उसमा हत्ता के तेरा अपनी बीवी को लकमा खिलाना अगर अल्लाह की रज़ा के लिए अपनी बीवी को लुकमा खिलाएगा उसमें भी तेरे लिए अजर है फिर नबी रतलाम ने वो कहते मैंने कहा फ़कुल तो या रसोल्ला एल्ला रसूल उखल्लाफू बाद असहाबी क्या मैं अपने साथियों से साथियों के पीछे छोड़ा जाऊँगा मतलब मेरे साथी पहले फ़ौत हो जाएंगे और मैं बाद में फ़ौत हूँगा काला नबी सा सलामन फरमा इन्ना कल्ला तो खल्लाफा फ़तः मल आमल तब तगी भी वजहल्ला नबी आल सात फरमा अगर ऐसी बात है भी कि तेरे साथी अगर पहले फ़ौत हो जाएंगे और तू बाद में छोड़ा जाएगा तो तू कोई बात नहीं तू अमल करना नेक अमल करना अच्छे अमल करना अल्ज्त भी दरा जता वरफ़ाता नबी सात ने फरमाया नेक अमल की वजह से तेरे दाराजात जो हैं, वो बुलंद हो जाएंगे तो वाला अल्लाह का अंतल्फ़ी अब का अवान व याजुरबी का आखरून नबी साद्लाम ने फरमाया ये भी हो सकता है कि अगर तेरी उम्र लंबी हो गई तो तेरी कौम को तेरा फ़ायदा हो तो अच्छाई काम करेगा भलाई के काम करेगा तेरी कौम को तेरा फ़ायदा होगा और तेरे दुश्मनों को तरा नुकसान होगा ये सरदार आदमी थे ना तो फरमाया तेरे दुश्मनों को तेरा नुकसान होगा और तेरे अपनों को तेरा फ़ायदा होगा तो फिर नबी आसात ने उसके हक़ में दुआ की अल्ला अमजिलह हिजर तम एल् मेरे साथी की हिजरत को मुकम्मल फरमा सहबा कराम चूँकि ये मक् में थे तो सहाबा कराम ये समझते थे, थे। चूँकि हमने मक्से से मदीना की जानब हजरत की है तो अगर मौत मक् में आ गई तो हो सकता है मेरी हजरत मुकम्मल शुमार ना हो तो हिजरत को पूरा करने के लिए उनकी ख्वाहिश यह होती थी कि हमें मदीने में मौत आए ताकि हमारी हिजरत मुकम्मल ही रहे तो नबी अलीलाम ने उनके लिए दुआ किया अल्लाह इनकी हजरत को मुकम्मल फ़रमा यानी इन्हें मौत जो है वो मदीने में अता फरमा तो इस हदीस में हमारे लिए बहुत सारे इसबाक हैं एक तो ये सबक है कि इंसान अपने माल में से वसीयत करे और ये वसीत जो है दो तहाई हिस्से से कम होने चाहिए ज़्यादा से ज़्यादा दो तहाई हिस्सा और ये हर आदमी जो साहब सरवत है माल वाला वो ज़रूर करे हमारे यहाँ लोग अफरा तफरी अफरात और तफरीद का शिकार हो जाते हैं बाज़त यहाँ तो सिरे से वसीयत करते ही नहीं सारा माल वसा ले जाते हैं ये भी चीज़ सही नहीं है आप अपने थोड़े से माल की वसीयत जरूर करें उसको अल्लाह के रास्ते में देकर जाएँ ताकि आपके लिए वो सदका जारिया रहे आपके नामा माल के अंदर नकियाँ जो हैं वो लिखी जाती रहें या फिर बाज़त लोग ये करते हैं कि अपना सारा माल ही उठा के आ, किसी आ, जो है वो रफयामा के काम करने वाले इदारों को दे देते हैं सारा माल ही दे दिया सारा माल ही वक्फ़ कर दिया मेरे मरने के बाद मेरा सारा माल जो है ये फ़लाँ अदारे को रफाई अदारा है उसको दे दिया जाए तो ये सारा माल देना भी ग़लत है बिल्कुल वसीयत ना करना वो भी गलत है सारा माल देना वो भी जो है वो भी गलत है तो ये दोनों चीज़ें गलत हैं आप अपने माल की थोड़े से माल की वसीयत करें जो तो से से दो तहाई से ज़्यादा से ज़्यादा दो तहाई हिस्से का एक तहाई तो हिस्सा हो यानी आप अपने तो माल के तीन हिस्से कर लें और एक हिस्सा ज़्यादा से ज़्यादा एक हिस्से को भी नबी साद्लाम ने ज़्यादा कहा है इससे भी थोड़े माल की आप जो है वो ज़रूर वसीयत करके जाएँ ताकि वो आप के लिए जो है वो बाद में सदका जारिया बन जाए दूसरी बात नबी आदलम ने फरमाया अपने वसाओ को गनी छोड़ना है उन्हें फ़कीर या कंगाल ना छोड़ो सारा माल वसीत मत करो ताकि तुम्हारे जो वसा हैं वो कंगाल ना हो जाए तो माल उनके लिए छोड़ कर जाओ ताकि वह माल से फ़ायदा हासिल करें तीसरी बात नबी आदलम ने फरमाया जो भी इंसान खर्च करता है उसको इंसान का सवाब मिलता है हद तक इंसान का अपने बीवी बच्चों को खिलाना इंसान कमा के लाता है अपने बीवी बच्चों को खिलाता है अगर खिलाने में अल्लाह की रजा शामिल हो के अल्लाह तेरे हुक्म से मैं खिला रहा हूँ अल्लाह का रसूल का हुक्म है ना कि इंसान अपने बीवी बच्चों का जो है ज़िम्मेदार है उनको खिलाए फरमाए जो खुद खाना है उनको खिलाओ जो खुद पहनना उनको पहनाओ तो अगर इंसान अल्लाह का हुक्म रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुक्म समझ कर ये काम करता है तो यकीनन इसके अंदर फरमाया अजर है इसी तरह नबी सात ने फरमाया अगर इंसान की उम्र ज़्यादा हो लंबी उम्र अल्लाह ता करे तो अच्छे काम करे तो अच्छे काम जैसे जैसे वो करता जाएगा वैसे वैसे उसके दराजात जो है वो बुलंद होते जाएंगे तो इंसान को अपनी ज़िंदगी में जो है वो अच्छे काम करने चाहिए व आखिर उदावनाबलमी